उठा गाइस, हम लोग अभी नाव लेके जा रहे हैं उस पत्थर पे, वहीं पे हम लोग अभी जाल गिराएंगे। ये है मेरा भांजा और इधर चला रहे हैं, फिशिंग करेंगे, जाल नेट गिराएंगे और दिखाते हैं क्या मछली लगता है। और इधर पे देख सकते हैं आप लोग कि इधर भी जाल उल गिरा रहा है और इधर भी मछली मार रहे हैं। और इधर देख सकते हैं हम लोग का पानपोस ब्रिज। देखिए गाइस, ये लोग डूब डूब के थक गया, जाल गिराया हुआ है उसमें। और अभी मुकेश डूब रहा है वहाँ। ये राजा जो कि बाद में आया। बहुत ठंडा लग रहा है। पानी कितना है? ये 10 फुट होगा कम से कम। अंदर घुसने के बाद ना पूरा कान पूरा दबाव, इतना दबाव पड़ता है मत बोलो। हम लोग का कान दर्द दे दिया। अभी निकले हैं हम लोग थोड़ा सा रेस्ट लेने, वहाँ से फंसा जाल लेके आएंगे। उसके बाद में फिर से हम लोग जाल खींचेगा, पूरा बीच में निकालना है। आप लोग बने रहे वीडियो में। कितना होगा? 7 किलो। उठा 10 किलो तो बोलना। सैनिक चलो। आज हम लोग मछली मारे जो कि ज़्यादा मछली मिला नहीं, और अभी हम लोग जा रहे हैं घर। दादी ने है ना बिना दादी को नहीं दूंगा, मैंने तो भाग के